question answer. So first today we are going to understand about writing a question answer related to first topic in first paper, meaning a scope of anthropology. Right, and in this topic we take a question from, so first important question is very simple question, relevance of anthropology. Right, relevance of anthropology. This is the question asked by UPSC in 2018, and that question for 10 marks means we have to write our answer within 150 words. Right? So always remember that words is very important for us. When you try to write answer, you have to remember about the importance of words. And for answer writing, at first you have to write introduction. So how can you write introduction? This is the first important challenge, right? So basically you can write your introduction. Anthropology is the holistic study of mankind in time and space. It is theoretical as well as applied science. So knowledge gathered by anthropologists is useful for the solution of practical problem of our contemporary society. So it is relevant for our contemporary society. Means when we try to introduce that question, at first we have to write about what is anthropology in one line. And then we have to write it is a applied science. Right? It is a applied science. Because it is applied science, so knowledge and data gathered by anthropologists is useful for the solution of practical problem of contemporary society. So this is introduction. Right? Means you have to write your introduction in such way. Second important thing, in a structure. So in a structure you have to write about application of knowledge and data of sociocultural anthropology, biological linguistic and archaeological. Right? You have to write points because we have to write answer in 150 words. So we have limitations. So you should write 5 points related to application of sociocultural anthropology, 5 points about biological anthropology, 1 or 2 points from linguistic anthropology, 1 or 2 points from archaeological anthropology. Right?
So, application of the knowledge and data of sociocultural anthropology. So, it is useful for making policy program for tribal development, their implementation and re-evaluation. Right? Making policy and program for tribal and rural development, their implementation and evaluation. First point. Second point, it is useful for diagnosis and solution of tribal displacement program. Tribal displacement and rehabilitation program. Third, it is useful for reducing socio-cultural tension in multicultural society. We are living in multicultural society. So our basic problem is that we are fighting with each other on the name of our culture. Right? And we are thinking that our culture is superior and another culture is inferior. So if all people believe about the concept of cultural relativism, then it may be some socio-cultural tension reduced in our society. So we live in multicultural society. So knowledge and data of anthropology is very relevant for the making social and religious harmony in society. Right? It is useful for the solution of the problem of ethnicity. Right? It is relevant for the solution of problem arises due to economic development and social change. देखो economic development हमेशा positive काम नहीं कर रहा. Right? It has some worse impact on tribal or band society. So how can we make our society more better? The data and knowledge of anthropology, basically socio-cultural anthropology, is very, very relevant. Right? In such way, you can write about knowledge and data of biological anthropology. Basically, that you can take from topic number 12. In first paper, in topic number 12, you can take information from that. Topic, application of anthropology. Yeah. Total use Total use biological में. Defense में कर सकते हैं उसमें. Biological में हम कर रहे हैं. नहीं मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि सोशियो कल्चर का एक अलग लिखना है. यू हैव टू राइट एप्लीकेशन ऑफ बायोलॉजिकल नॉलेज ऑफ बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी. यू कैन टेक इन्फॉर्मेशन फ्रॉम टॉपिक नंबर 12. ठीक है सर. बायोलॉजिकल हो गया, लिंग्विस्टिक हो गया, आर्कियोलॉजी हो गया, फिर ऐड ऑन करना तो सर और भी तो कर सकते हैं. डिफेंस का हो गया तो डिफेंस बायोलॉजिकल का ही तो पार्ट है. नहीं है ना. नहीं आप तब नहीं समझ रहे हैं. वो मैं समझ गया बायोलॉजिकल में क्या क्या लिखना है, जैसे कि एप्लीकेशन हेरिडिटी को चेकआउट करना है सर. बायोलॉजिकल डिफेंस एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इन डिफेंस एंड डिजाइनिंग इक्विपमेंट, दैट इज द एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज ऑफ बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी. हियर आई एम सेइंग फॉरेंसिक एंथ्रोपोलॉजी इज द पार्ट ऑफ अप्लाइड बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी. एंथ्रोपोलॉजी ऑफ स्पोर्ट्स इज द पार्ट ऑफ अप्लाइड बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी. राइट? सो यू कैन राइट टॉपिक नंबर 12, टॉपिक इंफॉर्मेशन फ्रॉम टॉपिक नंबर 12. All are related from biological anthropology. In linguistic anthropology, you can write, it is useful for the development of dual language education program for tribal development, development of education in tribal people. And it is useful for research in tribal people. And archaeological anthropology, it is useful for cultural resource management. राइट? मतलब इसमें आप ज़्यादा नहीं लिख सकते हैं, 15-16 भी हो गया तो बहुत ज़्यादा है. इसको डिफाइन
डिफाइन करने का स्कोप कहाँ है? 150 वर्ड में ही लिखना है। आपको लिखना है 150 वर्ड्स में, ट्राई टू अंडरस्टैंड। अच्छा ठीक है, नहीं ठीक है, मैं बता रहा हूँ है ना कि अगर 150 वर्ड्स में हमें लिखना है तो आपको पहले से प्लानिंग करना होगा कि हमें क्या नहीं लिखना है, अदरवाइज यू कैन नॉट कैपेबल टू राइट वेरी गुड आंसर, राइट। और फिर कंक्लूजन में आप लिखें कि देयरफॉर इट इज वेरी यूजफुल फॉर द सोल्यूशन ऑफ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ऑफ कंटेम्प्रेरी सोसाइटी, है ना, जो सोशल चेंज हो रहा उसके अकॉर्डिंग भी एंथ्रोपोलॉजी का रोल चेंज हो रहा, एप्लीकेशन भी चेंज हो रहा, राइट। समझ में आ रही है? क्योंकि ये एक और एक क्वेश्चन है जो कि इसमें बड़ा भी पूछा गया है, एज फॉर एग्जाम्पल क्रिटिकली एग्जामिन द रोल ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इन कंटेम्प्रेरी इंडिया, रोल ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इन कंटेम्प्रेरी इंडिया, हियर वी ऑल्सो राइट अबाउट द एप्लीकेशन ऑफ द नॉलेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, राइट। मतलब इसके एप्लीकेशन में भी क्या क्या हम क्रिटिक्स कर सकते हैं, लिमिटेशंस, हाँ पहले तो एप्लीकेशन फिर क्रिटिक्स आपको करना है। नेक्स्ट कंक्लूजन में वो विकसितीकरण में से कि इंडिया जीनोम प्रोजेक्ट कर रही है कुछ तो एक्चुअली सब जीनोम की इंफॉर्मेशन दो इट विल बी यूजफुल फॉर कंटेम्प्रेरी सोसाइटी से भी आप ले सकते हैं, बट यू हैव टू राइट योर आंसर ऑन द बेसिस ऑफ एंथ्रोपोलॉजिकल केस स्टडी, इट इज़ बेटर टू राइट योर आंसर। बेसिकली दिस क्वेश्चन क्रिटिकली एग्जामिन द रोल ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इन कंटेम्प्रेरी इंडिया, फॉर कंटेम्प्रेरी इंडिया, राइट। सो यू कैन टेक एग्जाम्पल, देर आर मेनी एग्जाम्पल अवेलेबल इन खाका कमिटी रिपोर्ट regarding application of the knowledge of anthropology for contemporary India. So you can take example from that. But here you also write about the application of the knowledge and data of anthropology in such way. Suppose India has very big problem about malnutrition. It is the biggest problem in our country because more than 42% female suffering from, female and children suffering from malnutrition, right? Still today 42. So ab aaj ke date mein hamare paas food ki kami nahi hai, there is no lack of food, so that a problem due to cultural factor. The role of culture is very important regarding development of nutritional problem in our contemporary India. Because food behavior controlled by culture and there are discrimination against female in food supply due to patriarchal society. Sir, इसमें हम ज़्यादा positive लिखने वाले हैं। हाँ तो निगेटिव लिखना है, देखो निगेटिव में क्या है कि जैसे इंडिया में, अगर इंडिया के परस्पेक्टिव को अगर हम लेते हैं तो एक तो इंडिया में एंथ्रोपोलॉजिकल जो रिसर्च है उसको ज़्यादातर गवर्नमेंट ने फॉलो नहीं किया है, मीन्स कि हमारे यहाँ जो पॉलिसी प्रोग्राम है ऊपर से बनती है, नीचे से नहीं बन रही है, ध्यान ये रखना है कि गवर्नमेंट और ब्यूरोक्रेट टेक डिसीजन टू मेक प्रोग्राम और वो कहते हैं कि हमने इस डेटा का यूज़ किया है, बट रियल में वो डेटा को फॉलो नहीं करते हैं,
पहला चीज। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इन आवर कंट्री वी इवैल्यूएट आवर सक्सेस ऑफ पॉलिसी एंड प्रोग्राम ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपेंडिचर, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ क्वालिटेटिव चेंज इन आवर ट्राइबल सोसाइटी और रूरल सोसाइटी। स्टिल वी बिलीव दैट दैट अप्रोच डेवलप्ड बाई जवाहरलाल नेहरू इन देयर पंसिल प्रिंसिपल ऑफ ट्राइबल, वी शुड इवेल्युएट आवर सक्सेस नॉट ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपेंडिचर और स्टैटिकल डेटा, वी शुड इवेल्युएट आवर प्रोग्राम ऑन द बेसिस ऑफ क्वालिटेटिव चेंज हैपन इन ट्राइबल सोसाइटी, राइट। तो एक तो उसका बहुत बड़ा मतलब लैक है इंडिया में एंथ्रोपोलॉजिकल डेटा का। जैसे आप एंथ्रोपोलॉजी का रोल कैसे बढ़ सकता है, एंथ्रोपोलॉजी का रोल तभी बढ़ेगा ना जब आप उसकी बात सुनेंगे। एलपी विद्यार्थी फाइव्थ फिफ्थ प्लान के एडवाइजरी बोर्ड में थे और उस समय उन्होंने सरकार को सलाह दिया था कि बॉटम लाइन अप्रोच को आप फॉलो करो, राइट। बॉटम लाइन अप्रोच मीन्स कि आप नीचे से प्रोग्राम जब आप बना रहे हैं तो आपको नीचे से तो पता होना चाहिए ना कि जिसके लिए प्रोग्राम बन रहा वो उसको उसमें आप शामिल करें, आप शामिल नहीं करते हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ हो गया है कि जो एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्च है खास करके इंडिया में 70 वगैरह के बाद बहुत ही कम हो गया है, 1970 के बाद बहुत ही कम हो गया एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्च, या रिसर्च है भी तो खानापूर्ति है। खानापूर्ति का मतलब कि एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट है उसके एचओडी को प्रोजेक्ट मिल गया और फिर जो स्टडी है वो प्रॉपर वे में ना स्टडी करके आप खानापूर्ति करके आपने डेटा ही प्राप्त किया, तो डेटा ही आपका खानापूर्ति है तो उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, राइट। ये चीज़ें हैं कि उसका एप्लीकेशन आप कैसे करेंगे। आप किसी भी एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट में आप जाइए, एंथ्रोपोलॉजी की पढ़ाई होती है 6 मंथ का, एंथ्रोपोलॉजी में फील्डवर्क है, पोस्ट ग्रेजुएट में 6 मंथ का फील्डवर्क है, तो फील्डवर्क कराई ही नहीं जाती है, खानापूर्ति हो रही है, तो खानापूर्ति होगी तो कहाँ से फिर आएगा। और कई बार एंथ्रोपोलॉजिकल डेटा का यूज़ गवर्नमेंट अपने मतलब चीज़ों को सही करने के लिए भी करती है, अपने जो उसका पॉलिसी है एजेंडा को राइट मतलब प्रूफ करने के लिए उसका यूज़ कर देती है, है ना। ये तो पॉजिटिव है सर, उसका एजेंडा गलत है सही है, पॉजिटिव नहीं है गवर्नमेंट यूटिलाइज दैट डेटा इन रॉन्ग पर्सपेक्टिव, हियर आई एम सेइंग। सबसे बड़ा कि एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट ही खत्म होते जा रही है इंडिया में, आप ये बात आप जान लो। जैसे एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट जैसे एंथ्रोपोलॉजी का यूज़ हो रहा है मार्केटिंग में, अगर आपको आपको ये बात नहीं पता होगा कि अमेरिका वगैरह में मल्टीनेशनल कंपनियां जो है एंथ्रोपोलॉजिस्ट को अपना एडवाइजरी बोर्ड में रिक्रूट कर रही है और वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट उसको इन्फॉर्मेशन दे रहा कि इस कल्चरल ग्रुप में इस तरह के प्रोडक्ट को हम सेल कर सकते हैं, आपको ऐसा बनाइए, राइट। सो एंथ्रोपोलॉजिकल डेटा इज यूटिलाइज फॉर द कमर्शलाइजेशन इन प्रिमिटिव सोसाइटी। अब प्रिमिटिव सोसाइटी को आप कमर्शलाइज कर रहे हैं, इंडिविजुअलिज्म उसमें डेवलप कर रहे हैं, तो फिर उसका जो कम्युनिटी लाइफ है वो ब्रेक कर रहा और ब्रेक कर रहा, तो इसके कारण जो है इसका आप क्रिटिक्स कर सकते हैं। बहुत सारे ट्राइबल्स हैं वो मतलब चेंजिंग के कोर्स में वो उनका कल्चर ख़त्म हो रहा, उनके लैंग्वेज ख़त्म हो रहे हैं, तो उसको हम क्या कर रहे हैं, हमको हम उसमें कंज्यूमरलिज्म का डेवलपमेंट कर रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ एंथ्रोपोलॉजिकल डेटा। जैसे इंडस्ट्रियल एंथ्रोपोलॉजी डेवलप है, तो इंडस्ट्रियल एंथ्रोपोलॉजी में क्या डेवलप है, सोशो कल्चर एंथ्रोपोलॉजी का पार्ट डेवलप कर गया है, तो उसमें इंडस्ट्री जो है डेटा
गैदर कर रही है और कंज्यूमर के बिहेवियर का स्टडी कर रही है और कंज्यूमर के जो मेंटालिटी है उसको चेंज करने का प्रयास कर रही है और उसका यूज़ हो रहा है उस डेटा का, तो आप इसको क्रिटिक, राइट? आगे बढ़ें। एक और क्वेश्चन है, इससे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाउ डू यू सिचुएट एंथ्रोपोलॉजी इन सोशल साइंसेस। बेसिकली दिस क्वेश्चन इज वेरी कंसेप्चुअल एंड दिस क्वेश्चन इज बेसिकली बिलोंग्स फ्रॉम नेचर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी। How do you situate anthropology in social sciences? This is question from 2013, right? So basically, what is the demand of that question? How do you situate anthropology in social sciences? In general, it looks like very easy question, right? But it is high conceptual question because that question belongs from nature of anthropology. Basically, directly, nature of anthropology is not mentioned in our syllabus. It is not mentioned in our syllabus. Right? Anybody has any idea regarding that? What is the demand of that question? What is the basic demand of that question? So, this is not a demand of that question. What is the demand, basic demand of that question? Social science ke basic features kya hai? Wo sab mention karke usko anthropology kaise fulfill kar raha hai usse aur kitne level tak fulfill kar raha hai. Basically, this is the question. I already said that nature of anthropology means here we have to discuss about, is it natural science or social science, and we give in favor of social science, right? So in layman approach, right? आप एक layman approach के रूप में अगर आप देखते हैं, देखो UPSC में कई बार question UPSC बहुत simple पूछता है लेकिन उसका standard ये चीज़ है, right? तो layman approach में आप सोच सकते हैं कि basically anthropology is very similar to social science, right? So we can put on anthropology in social sciences. This is the layman approach, right? But a standard approach is that natural science, social science, or both. So what about anthropologist? What anthropologists think about nature of anthropology? Have you any idea regarding view of anthropologist, anthropology, social sciences, or natural sciences? If we have idea about anthropological view regarding anthropology is social science, or anthropology is natural science, or anthropology is both social science and natural science, then you can better write answer about that question. Right? The question ka आंसर बेटर लिखने का कोई
लिमिटेशन नहीं है, देर इज़ नो एनी लिमिटेशन अबाउट द स्टैंडर्ड आंसर राइटिंग ऑफ एनी क्वेश्चन. सो फर्स्ट यू सी दैट क्वेश्चन इन लेमन अप्रोच. लेमन अप्रोच इज दैट इट इज़ वेरी क्लोज टू सोशल साइंस, सो इट इज सिचुएटेड इन सोशल साइंसेस, राइट. बट इन माई ओपिनियन वेन यू आर गोइंग टू राइट आंसर अबाउट दैट क्वेश्चन, at first you have to define anthropology in introduction, right. Anthropology is holistic study of mankind in time and space. Then you have to write there are dispute among anthropologists regarding nature of anthropology, right. And some anthropologists think that anthropology is very close to natural science, right. And this is Radcliffe Brown. Radcliffe Brown, right. He said that anthropology is natural science. It is the history of mankind, natural history of mankind. He claimed that anthropology is the natural history of mankind. Right? So in anthropology, we study about human being as a part of nature. Right? And because if we study biological anthropology, we found that biological anthropology is very close to natural science. Because for the study of biological anthropology, we utilize scientific method, for the study of biological anthropology we utilize scientific method, means we study biological anthropology on the basis of cause effect relation, on the basis of scientific observation, on the basis of scientific experiment, and facts gathered in biological anthropology it is a universal fact like natural science. जैसे जेनेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, तो आप जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं, ह्यूमन जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं, तो व्हाट इज दिस, दिस इज वेरी क्लोज टू नेचुरल साइंस, राइट. सो सम एंथ्रोपोलॉजिस्ट थिंक दैट इट इज वेरी क्लोज टू नेचुरल साइंस, एंड इन दैट एंथ्रोपोलॉजिस्ट रेडक्लिफ ब्राउन वॉज प्रोमिनेंट. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट ब्रानिस्लाव मेलिनोव्स्की said that anthropology is both natural science and social science. It is both natural science and social science. Right? Because in anthropology we study about biological evolution and biological variation of mankind. So it is very close to natural science, and for that we utilize scientific method. But other hand, we study about social and cultural aspect of mankind in sociocultural anthropology. So for the study of sociocultural anthropology, we utilize method of social science, which is based on participant observation or fieldwork method or social survey, interview, questionnaire, case study method. So Malinowski said that it is both natural science and social science. But another important group, that is Robert Redfield, he was American anthropologist. He said that anthropology is a social science.
So why anthropology is social sciences? Why we situate anthropology in social sciences? Because anthropologists study human evolution and human biological variation in biocultural perspective, not only biological perspective. Anthropologists study human evolution and human biological variation in biocultural perspective. And because culture is a subjective thing, so we can't study human evolution or human biological variation in objective perspective. Right? Here he claimed that when you are going to study human evolution, why you are learning about biological and cultural factor for human evolution? An important topic which mentioned in our syllabus, human evolution, right? And for a study of human evolution, we study also cultural factor for human evolution. When we are going to study Homo erectus, evolution of Homo erectus on the basis of fossil remains, we also study about cultural factor for the evolution of Homo erectus and Homo sapiens. And because culture is a subjective thing, so anthropology cannot include it in natural science. Second, for sociocultural aspect, that is very close to social science, because society and culture is subjective thing, and when we study sociocultural aspect of mankind, we follow method which is applied for the study of social science. Therefore, anthropology is situated in social science. And lastly, you can give your opinion on the basis of the view of Robert Redfield. है ना, ये इतना सिंपल क्वेश्चन. तो इसमें इन चीज़ों को कम लिखेंगे, ध्यान ये रखना है कि इसको एक बार केवल हाईलाइट करेंगे कि ही थिंक दैट इट इज ए नेचुरल साइंस बिकॉज एंथ्रोपोलॉजी इज द स्टडी ऑफ नेचुरल हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड, राइट. और इसको भी ज़्यादा नहीं लिखेंगे, मेन हाईलाइट उस पर करेंगे कि इट इज सिचुएटेड इन सोशल साइंस बिकॉज रॉबर्ट रेडफील्ड सेड दैट व्हेन वी स्टडी ह्यूमन इन होलिस्टिक परस्पेक्टिव वी फॉलो सोशियोकल्चरल अप्रोच और बायोकल्चरल अप्रोच. सो कल्चर इज सब्जेक्टिव थिंग एंड वी ऑल्सो फॉलो मेथड ऑफ सोशल साइंस. सो वॉट इज द मेथड ऑफ सोशल साइंसेज? Always remember that when we are going to study social science, first important thing is that their method is based on social survey or participant observation or questionnaire, schedule, case study. This is the method, ethnography, etc. So their nature is subjective. So second important thing is that it has subjectivity. Subjectivity present in social science. No objectivity. Objectivity is the characteristics of natural science. Objectivity is the characteristics of natural science. Right? And because it has subjectivity, so data gathered by anthropologist is not a universal data. Right? Is not a universal data, so anthropology is situated in social sciences. This is the standard answer. Samajh mein aayi? Vishlit? यहाँ पर स्टार्टिंग में अगर हम एंथ्रोपोलॉजी को डिफाइन ना करके रॉबर्ट रेडलीफ का जो मीन स्टेटमेंट है उसके देखकर स्टार्ट करें तो अकॉर्डिंग टू रेडलीफ आप वैसे कर सकते हैं, बट उससे ज़्यादा बेहतर ये है कि जब हम स्टार्ट करें और हम ये बात वहाँ लिखें
कि हाउ डू यू सिचुएट एंथ्रोपोलॉजी इन सोशल साइंस, है ना। तो आप यहाँ लिख रहे हैं कि देयर आर डिस्प्यूट एमोंग एंथ्रोपोलॉजिस्ट अबाउट द नेचर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, मीन्स कि वी ट्राई टू से दैट दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड विथ नेचर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी। राइट, हम ऐसे स्टार्ट करके हम एक बात वहाँ बता रहे हैं कि दिस क्वेश्चन इज बेसिकली बिलोंग्स फ्रॉम नेचर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी विच नॉट मेंशन इन आवर सिलेबस। देखो ये एकेडमिक में जब पढ़ते हैं, है ना, एंथ्रोपोलॉजी को जब एकेडमिक में पढ़ते हैं तो एकेडमिक का जो सिलेबस होता है उसमें मीनिंग स्पोक स्कोप डेवलपमेंट एंड नेचर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी भी रहता है। तो कोई अगर बीए भी इसमें एंथ्रोपोलॉजी में बीए बीएससी भी किया है तो उसे पता है कि इस क्वेश्चन का जवाब क्या है, क्योंकि आप में से अधिकांश लोगों का कोई बैकग्राउंड नहीं होता। तो बैकग्राउंड नहीं होता है तो एक तो सिलेबस में नहीं दिया हुआ है, दूसरा ज़्यादातर मटेरियल्स में भी नहीं दिया हुआ है, है ना। तो नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब है कि आपके ध्यान में ये आया ही नहीं, ये चीज़ें आपके माइंड में आपके ध्यान में आया ही नहीं। और नहीं आया तो फिर एक जनरल जो अप्रोच है वो सही है। देखो दो तरह से हम आंसर हम लिख सकते हैं, एक जनरल अप्रोच भी अगर हमारा सही है कि हम ये सोचें कि एंथ्रोपोलॉजी इज़ वेरी क्लोज टू सोशल साइंस, सो इट इज़ सिचुएटेड इन सोशल साइंस, दिस इज ए जनरल अप्रोच। तो नहीं कुछ लिखने से तो ये बेटर अप्रोच है, बट वी आर ट्राई टू लर्न हाउ टू राइट वेरी गुड आंसर, नॉट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ जनरल अप्रोच, स्पेशल अप्रोच। आप प्रत्येक टॉपिक का स्पेशल कुछ चीज़ है उसके अकॉर्डिंग आप लिखते हैं तब जा कर के आप इसको बेहतर मार्क्स मिलता है। ज़्यादातर लोग उसी तरह से लिखेंगे, ये बात भी जान लो, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का बैकग्राउंड नहीं है, तो बैकग्राउंड नहीं है तो ज़्यादातर लोग वही मटेरियल पढ़ रहे हैं जो मार्केट में अवेलेबल है। इसलिए आंसर राइटिंग एक डिफरेंट चीज़ है और उसको डेवलप करने के लिए आपको अलग अलग चीज़ों को देखना पड़ता है। राइट, बेसिक जो है इस टॉपिक से ये क्वेश्चन है। इसके बाद जो है टॉपिक नंबर 1.2, राइट सर, हमें क्या 2000 साल के बाद से देखते हैं? हाँ, 2000 के बाद ये नया सिलेबस आया है, उसके पहले की जो सिलेबस थी वो डिफरेंट थी। लेकिन सर वहाँ पर तो कुछ क्वेश्चंस एकदम डायरेक्टली थे। अब मैं बता रहा हूँ कि जो 2000 के पहले की जो सिलेबस थी उसमें कुछ टॉपिक तो सेम ही है, क्योंकि मैंने 99 में भी मेंस लिखा था पहले वाले सिलेबस में और लास्टली मैंने 2004 में लिखा था, और कुछ टॉपिक एकदम डिफरेंट है। तो अगर आप बहुत पहले के जाके अगर आप क्वेश्चन आंसर करेंगे तो कुछ टॉपिक जो अभी नहीं है उसका भी आप कर रहे हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट वहाँ चीज़ ये नोटिस लेने वाला है कि 2000 के पहले जो आपका इसकी बिफोर में क्या था कि एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी जो था और फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी ये दोनों ऑप्शनल था, मींस कि जो एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी से आंसर लिखेंगे वो फिजिकल नहीं लिखेंगे, जो फिजिकल से लिखेंगे वो थ्योरी से नहीं लिखेंगे। अब एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी ओनली वन टॉपिक फॉर अस, तो पहले एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी और बड़ा था, तो वहाँ जाइएगा 2000 के पहले के एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरीज वाला जो देखिएगा क्वेश्चन, तो वो क्वेश्चन बहुत डेप्थ में जाएगा और बहुत ही पर्सनल मतलब कंट्रीब्यूशन पर ज़्यादा क्वेश्चन वहाँ मिलेगा आपको। राइट, इसलिए बेसिकली यू हैव टू राइट योर आंसर फ्रॉम 2000। जैसे पहले मेडिकल एंथ्रोपोलॉजी सिलेबस में था, बिफोर 2000 there was medical anthropology, there was no epidemiological anthropology. Before 2000 there was development anthropology, an important topic that name was developmental anthropology. Right? And in that topic we study application of the knowledge of anthropology for the development of contemporary society.
अब पता नहीं उस टॉपिक को क्यों लोग हटाया, दूसरे को क्यों मतलब उसमें शामिल किया, है ना। कुछ टॉपिक उसमें अच्छे भी थे, 2000 से देखना। ये तो फिर थ्योरीज का क्वेश्चन है, तो सिंबल वाला थ्योरीज का है। एक और क्वेश्चन जो हाँ 6 का, कोई आपके पास कोई क्वेश्चन है तो बताइए। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दैट टॉपिक, अदरवाइज we discuss about another topic. हाँ सर, ये मतलब जो ज़्यादा है वही आप ले लो, मतलब जो less frequent है वो लिखने के बाद हमें हम पूछ सकते हैं ना। कुछ स्टेट फॉर गए आप पहले स्टार्टिंग कर स्टार्टिंग तो कर दिया, ऐसे दो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है वो ऐसे ले। अब बाकी क्वेश्चन तो नॉर्मल क्वेश्चन रहते हैं, लिखने के बाद ही पता है ना। राइट नोट ऑन द फाइल इज़ जैसे हाउ डू यू सिचुएट एंथ्रोपोलॉजी, ये तो हो गया मेजर सब डिविजन ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, राइट। सर शॉर्ट नोट्स को छोड़ दीजिए क्योंकि वो तो डायरेक्ट क्वेश्चन था ना, उसके छोड़ के शॉर्ट नोट्स पे ही मार्क्स मिलेगा। नहीं नहीं सर, वो तो उसके देखो शॉर्ट नोट्स राइटिंग ही सबसे ज़्यादा स्किल डेवलपमेंट की जरूरत पड़ती है। ऑलवेज रिमेंबर, आपको सबसे ज़्यादा स्किल शॉर्ट नोट्स के लिए डेवलप करना पड़ेगा। ये भी शॉर्ट नोट्स का है तो इतना चीज़ थोड़े लिखाएगा, ये शॉर्ट नोट्स का क्वेश्चन है तो इतनी चीज़ें इसमें नहीं लिखाएगी, है ना। एकदम टू द पॉइंट होना पड़ेगा कि हम ऐसे लिखें। सर इसमें किस तरह की कोर कोर ये क्या चाहिए, आंसर क्या चाहिए सर इसका, कि ह्यूमनिस्टिक ट्रेडिशन ऑफ द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, किस पे मेन फोकस होना चाहिए सर। Humanistic trend in the development of growth and development of मतलब आपको बात उस पर करना है, सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी का जो डेवलपमेंट हो रहा है ना। जैसे एक अप्रोच ये भी है कि ह्यूमनिटी है एंथ्रोपोलॉजी जो ह्यूमनिटी, राइट। तो 19th सेंचुरी से जो सोशियो कल्चर का एंथ्रोपोलॉजी का डेवलपमेंट हो रहा और लगातार डेवलपमेंट हो करके अभी तक आप पहुँचे हैं, तो बेसिकली 19th सेंचुरी में क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट है ना, दे हैव नो ह्यूमनिस्टिक अप्रोच रिगार्डिंग एंथ्रोपोलॉजी। दे आर डूइंग देयर स्टडी ऑन द बेसिस ऑफ कंसेप्ट ऑफ इथनोसेंट्रिज्म, सो देयर स्टडी वॉज नॉट बेस्ड ऑन ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। बट वेन वी डेवलप कंसेप्ट ऑफ कल्चरल रिलेटिविज्म दैट डेवलप बाई फ्रेंच बोआस एंड आफ्टर दैट एंथ्रोपोलॉजिस्ट follow humanistic approach, means we study for the welfare of mankind. Main concept is that anthropological study is due to application of the knowledge of anthropology for the welfare of mankind. तो वहाँ से classical evolutionist के बाद का जो phase है जो अभी तक है उसमें humanistic approach भी है। देखो एंथ्रोपोलॉजिस्ट लोग जो है बहुत सोशल एक्टिविस्ट भी होते हैं, राइट। वी स्टडी ट्राइबल सोसाइटी, सो वी स्टडी ट्राइबल सोसाइटी, सो वाई वी स्टडी ट्राइबल सोसाइटी। उसके बाद का जितना भी फेज है ना, ये दरअसल उससे आपका रिलेटेड है, जो एंथ्रोपोलॉजी का ग्रोथ थोड़ा थ्योरीज वाला पार्ट का और उसके साथ साथ एंथ्रोपोलॉजी के सब्जेक्ट मैटर में कैसे कैसे चेंज हो रहा, राइट। उसको स्टडी करके और इसको कैसे ह्यूमनिज्म के लिए इसको बहुत ज़्यादा रिलेवेंट बनाने का प्रयास किया गया है वो उसमें लिखना है। ये इसी को जैसे आप थ्योरीज को आप रिलेट कीजिए, जैसे आपको मिलनोस्की ने जब स्टडी किया, when Manilevsky had done a study in Tobey and Islanders, what he say? He said that tribal is as civilized as European people.
दिस इज द कंसेप्ट डेवलप बाई मेलमस्की. बिफोर दैट देर वॉज कंसेप्ट यूरोपियन पीपुल एट द स्टेज ऑफ सिविलाइजेशन एंड नॉन यूरोपियन पीपुल बेसिकली बिलोंग्स फ्रॉम एशिया अफ्रीका एंड लैटिन अमेरिका दे आर एट द स्टेज ऑफ बार्बरिज्म और सेवेजरी. सो दिस अप्रोच वॉज नॉन ह्यूमनिस्टिक अप्रोच. राइट. अर्लियर देर वॉज कंसेप्ट ऑफ रेसिज्म. यूरोपियन पीपुल बिलोंग्स फ्रॉम सुपीरियर रेस एंड नॉन यूरोपियन पीपुल बिलोंग्स फ्रॉम इन्फीरियर रेस. But due to anthropological study in 1948, Iveno has given declaration on race. And then Iveno declared that race is a biological concept. Right? So race is a biological concept. This is a humanistic approach. राइट. इस तरह से एग्जाम्पल्स देकर आपको लिखना पड़ेगा. ये टोटलिटी में एग्जाम्पल दे के आप लिखेंगे तभी ये लिखाएगा. और ये भी क्वेश्चन पहले का होगा, इसलिए पहले का होगा मैं बता रहा हूँ आपको कि ये थ्योरीज का जो पार्ट है ना, एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी, दैट वाज ऑप्शनल बिफोर 2000. Before 2000, first paper divided into three group. First group is socio-cultural anthropology. Right? Socio-cultural anthropology. So in first group, we have to write three questions. Second group is physical. And third group is theories. Two question, or means you have to write two question from physical anthropology or two question from theories. So these types of topic already available on that. ये उस समय टॉपिक में था, बहुत मतलब एक पेज का उसकी सिलेबस होती थी और एक पेज का सिलेबस होता था इसका फिजिकल का. फर्स्ट पेपर की सिलेबस जो है एक तीन पेज में थी, जिसमें एक पेज फिजिकल, एक पेज थ्योरी, एक पेज सोशियो कल्चर. मीन्स कि दो ही पेज पढ़ना पड़ता था. अब चार पेज का सिलेबस है फर्स्ट पेपर का. तो दोनों को पहले तो मर्ज कर दिया गया, कुछ चीज़ें एलिमिनेट कर दिया गया. ये फिर थ्योरीज का क्वेश्चन है. देखो वो जो बनाया है ना उसे आइडिया नहीं है, है ना. नेशनल कैरेक्टर इज ए कंसेप्ट. राइट. दैट डेवलप बाय रूथ बेनेडिक्ट एंड मार्गरेट मीड इन 1940 डिकेड. सो सी हैज स्टडी अबाउट national character of Japan and America. So this question from that. देखो वो जो collection जो है ना question का, तो जिसने किया है उसको anthropology का idea नहीं है, वो clerical job किया है. किसी ने उसको बोला कि ये एक collection कर दो, तो जिसने बोला उसको भी नहीं पता है. जिसने उसे बोला कि आप collect कर दो question answer, उसको भी नहीं पता है. anthropology का जो basic problem है ना, basic problem ये है कि इस पूरे मतलब सब्जेक्ट का कई ऐसे अनवांटेड मटेरियल है जिसकी ज़रूरत ही नहीं है मार्केट में. अनवांटेड मटेरियल वो है. राइट. और कोई क्वेश्चन है या आगे बढ़ें? तो 1.2 से दो क्वेश्चन अभी तक आए हैं, है ना. एक तो इस बार आया है रिलेशनशिप बिटवीन लिंग्विस्टिक एंड सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी. है ना.
रिलेशनशिप बिटवीन लिंग्विस्टिक एंड, और एक है डिफरेंसेस बिटवीन सोशल एंथ्रोपोलॉजी एंड सोशियोलॉजी. डिफरेंसेस बिटवीन सोशल एंथ्रोपोलॉजी एंड सोशियोलॉजी सिंपल है ना. लेकिन रिलेशनशिप जब लिखने जाएंगे तो उसके तीन पार्ट होंगे, ये बात ध्यान में रखना है. When you are going to write relationship between two discipline, right? You have to at first write what is linguistic. And what is socio-cultural anthropology? Second, then you have to write a relationship. Means similarity. And that similarity on the basis of subject matter. Method and application. Right? Subject matter, method, application. And then you have to write differences. And then conclusion. Conclusion is positive. This is the model for writing answer of relationship between two disciplines. What is linguistic or what is linguistic anthropology? Nee, here question is linguistic. UPSC has asked question on, not on linguistic anthropology. Linguistic and sociocultural anthropology. Right? Question on linguistic and socio-cultural anthropology. Here question is not on linguistic anthropology and socio-cultural anthropology. Question on linguistic anthropology and socio-cultural anthropology. This is the question. So what is linguistic? Linguistic is the study of language. Right? Linguistic or linguistic anthropology mein kya hai ka? Antar hai. Linguistic and linguistic anthropology is quite different thing. Anthropology is a linguistic anthropology. Dono same hai ya different hai? दोनों सेम या डिफरेंट? व्हाट इज डिफरेंसेस बिटवीन लिंग्विस्टिक एंड लिंग्विस्टिक एंथ्रोपोलॉजी? नहीं, लिंग्विस्टिक का मतलब क्या समझ रहे हैं? व्हाट डू यू मीन बाय लिंग्विस्टिक? लिंग्विस्टिक में ओरिजिन कैसे हुआ लैंग्वेज? लिंग्विस्टिक में तो हमारा जो बेसिक वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस ये सब आएगा. लैंग्वेज हम पढ़ेंगे. लैंग्वेज का मतलब लिटरेचर जो आपका है, लिटरेचर का जो डिपार्टमेंट होता है उसको लिंग्विस्टिक डिपार्टमेंट बोलते हैं. मीन्स वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट लैंग्वेज इन लिंग्विस्टिक एंथ्रोपोलॉजी. मीन्स हिंदी लिटरेचर, मराठी लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर, अदर लिटरेचर. राइट? So basically in linguistic, we study about formal language. Right? Formal language. Their structure, their grammar, it's and everything.
their development, their story, their drama, each and everything, right? And sociocultural anthropology, we study about sociocultural aspect of mankind cross-culturally, holistic and cross-cultural perspective, two important things. Now, here you try to understand how that linguistic is very deeply related with sociocultural anthropology. So, today there is development of linguistic anthropology, but before 1960, remember that thing, before 1960, linguistic anthropology is the part of sociocultural anthropology. Linguistic anthropology is the sub-branch of sociocultural anthropology. Recently, it is developed as a independent sub-branches of anthropology. So basically, when we say language, study of language or linguistic, you again and again hear about the term, literature is the mirror of society. So basically in linguistic, in literature, what we study? We study about society and culture. Right? Basically we study about society and culture through the study of language. Second important thing is that when anybody, any sociocultural anthropologist try to study about any other society, at first they try to learn their language. How can we do participant observation? Without understanding of language, we can't understand about that particular society and culture. So for the understanding of sociocultural anthropology, we have required knowledge of linguistic or language. Right? And when we study language, then we are capable to understand about social structure, cultural component of particular society. Without understanding of language, you can't understand that thing. Right? So, in linguistic and linguistic anthropology, sociocultural anthropology, there is some similarity in their subject matter, their method, and their application. Subject matter is that both study language. Right? And both try to understand society and culture on the basis of a study of language. Even ki sociocultural anthropology mein bhi, aap language ko nikal dein, toh phir aapka anthropology ka study ekdam se kamzor pad jayega. Agar hum language ke part ko hata dein, toh phir hum sociocultural mein kya padhenge? To both study language. Their approach is different. Try to understand. Here they study language for the understanding of society and culture. Here they study language for writing on society and culture. Say something on society and culture. For development of literature. Right? Second important thing is that both utilize some kinds of literary sources. Suppose you are going to study linguistic, right? And you are going to study about folk music through linguistic. In language, we study about literature, story, drama, music, each and every parts of cultural activity.
So when we study that, and here we also utilize folk music, folk dance, folk literature, that thing we utilize. So here both are common. An application is that through that we can understand about society and culture. The oral tradition, here we use oral history. What is oral history? In anthropology, we utilize oral history for the study of society and culture. And here, in linguistics, we also utilize oral history. In sociocultural anthropology, we study myth. And in literature, we also study myth. There are various types of myth we study in language. Right? Basic thing is that when you try to compare two different disciplines, at first you write what is this, then similarity in subject matter, method, application, then you have to write differences. Always remember in writing about interrelationship between two different disciplines, you have to write differences also, and differences is most important aspect of that question. Right? Differences is very important thing, because when we compare two different disciplines, we have to write their differences. सर वो differences आपने जो दिए पूरा ये करके divide करके वो ऐसे divide करके आपको लिखना है, divide करके लिखना है सर, क्योंकि ऊपर का जो matter है हम पूरा paragraph में लिखने वाले हैं. Differences तो divide करके ही लिखेंगे. अब देखो यहाँ पर है कि mainly literary sources पर ये study है, mainly, और ये mainly participant observation पर है. राइट ये इमेजिनेशन है सोसाइटी एंड कल्चर के संदर्भ में. लिटरेचर गिव अस इंफॉर्मेशन, दैट इंफॉर्मेशन इज द इमेजिनेशन ऑफ राइटर. दैट इमेजिनेशन इज नॉट बेस्ड ऑन फैक्ट्स लिंग्विस्टिक में. देखो लिंग्विस्टिक में कोई व्यक्ति अगर कोई स्टोरी लिखता है ना, कोई पोएट्री लिखता है, तो वो क्या है, इमेजिनेशन है. कोई मिथ का डिस्क्रिप्शन लिखता है, जैसे रामायण वाल्मीकि ने लिखा, तो दैट इज अ इमेजिनेशन. वो लिटरेचर के रूप में हमारे पास आया. राइट हम उसका यूज कर रहे हैं, लेकिन बेसिकली एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडी इज बेस्ड ऑन फैक्ट्स, विच फैक्ट्स इज गैदर्ड बाय पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन. राइट थर्ड इंपॉर्टेंट डिफरेंस इज दैट हियर वी स्टडी लैंग्वेज एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड सोसाइटी. हियर आवर मेन गोल इज स्टडी ऑफ सोसाइटी एंड कल्चर, एंड वी टेक हेल्प फ्रॉम लैंग्वेज. हियर ए स्कोप ऑफ सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजीज very broad than literature, a linguistic. लेकिन फिर conclusion लिखना है कि both are complementary to each other, because both linguistics and sociocultural anthropologists are working together for better understanding of contemporary society. है ना, जहाँ पर एंथ्रोपोलॉजिस्ट लैंग्वेज को नहीं समझ पाता है ना, तो लैंग्वेज के एक्सपर्ट जो है, जैसे और भी आप लिख सकते हो, जैसे
लेवी स्ट्रॉस का अप्रोच है ना, तो लेवी स्ट्रॉस वाज इन्फ्लुएंस्ड बाय प्राग लिंग्विस्टिक। लेवी स्ट्रॉस का जो स्ट्रक्चरलिज्म है कंसेप्ट, दैट वाज बेसिकली इन्फ्लुएंस्ड बाय प्राग लिंग्विस्टिक स्कूल। है ना, सो बेसिकली दैट प्राग लिंग्विस्टिक स्कूल डेवलप दैट देयर इज ए स्ट्रक्चर इन माइंड विच थिंक इन बाइनरी अपोजिशन। सो बेसिकली लेवी स्ट्रॉस इन्फ्लुएंस बाय लिंग्विस्टिक, एडवर्ड शेपिर इन्फ्लुएंस बाय लिंग्विस्टिक, राइट। बेसिकली व्हेन एडवर्ड शेपिर डेवलप कंसेप्ट रिगार्डिंग इटिक एंड एमिक अप्रोच, सो दे ही वॉज इन्फ्लुएंस बाय लिंग्विस्टिक। बहुत सारे लोग हैं, देखो इस तरह का जो चीज़ है ना, इसमें ख़त्म होने वाली कहानी नहीं है, लेकिन आपको आंसर राइटिंग करना है तो यहाँ से शुरू करें, तीन चार सिमिलरिटी, तीन चार डिफरेंसेस, फिर कंक्लूजन, क्योंकि ये शॉर्ट नोट्स में लिखना है, शॉर्ट नोट्स के लिए उतना ज़्यादा मटेरियल्स नहीं चाहिए। सर ये आप अभी लेवी स्ट्रॉस का बताया था ना, कि तो टॉपिक वाइज कुछ कुछ साइंटिस्ट जो है उनका नाम मतलब अगर आप बताओगे तो। देखो जब आप पढ़ते हैं ध्यान नहीं रखना है, ये सब बेसिक है, तो बेसिक जो टॉपिक है ना, जैसे एंथ्रोपोलॉजी मीनिंग स्कोप डेवलपमेंट इंटर रिलेशनशिप, तो बेसिक जो टॉपिक है होल एंथ्रोपोलॉजी जो पढ़ रहे हैं आप, वहाँ से मटेरियल लेकर के इसको लिख सकते हैं। ये आपने जहाँ जहाँ पढ़ा है, जहाँ जहाँ उसमें इंटरकनेक्टिविटी है, उन सारे चीज़ को आप लेकर के और लिख सकते हैं। लेकिन इतना ज़्यादा कलेक्शन करेंगे तो फिर आंसर नहीं लिख पाएंगे। देखो बेसिक प्रॉब्लम उसमें ये होती है कि आंसर राइटिंग के लिए आपको अपने आप को लिमिट करना पड़ता है।